क्या हुआ? अपनी माँ के परस चलो लाख दिरहम चुक लिया। मेरी माँ बड़ी परेशान है यार। बालू ने? नहीं ये मजाक कर रहे हैं। फैसला करना चोरी साहब तुसी फैसला करना है। जेडे बालू ने पैसे चुके ने अपनी वालदा ने परस चौंदा कौन? यार मामा दे पैसे पुत्रां दी हुंदे ने, केड़ी गल है भाई? पुछ के मैं तानू एक गल समझाई सी कि सारी जिंदगी हर बंदे ना पैसे दा हिसाब है। तूने मामा के पैसे उठाए हैं? मैंने सारी उम्र उठाया अपनी माँ के पैसे, इसमें क्या? हाँ हक ना चुक, माँ के पैसे नहीं चुके ही नहीं तो फिर मैं इन्हें हुन मान जाना है। इन्हें कहना चलो तुसी चुके तो मैं भी चुके। नदीम नु कॉल कर लो। जान दे यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरजहुम अजमाइन। अच्छा जी, आप लोगों को याद हो या ना याद हो, मैं आपको याद करवा देता हूँ कि कल का व्लॉग जब एंड किया था तो आपको कहा था कि एक अदद सरप्राइज आपको कल के व्लॉग में दूंगा। ठीक है, अभी तक मैं आपको वो सरप्राइज दिखाया नहीं, बताया नहीं, कोई डिस्कशन नहीं की। अब मैं उस सरप्राइज की बात कर लेता हूँ। आई नो कि उस सरप्राइज की उतनी वर्थ नहीं रही जो पाकिस्तान में होनी थी, लेकिन फिर भी वजन दुबई से भी सौखा काम नहीं है, इजी नहीं है। इट्स नॉट इजी ब्रो।